टू टाइप्स होता है सिंथेटिक lubrication first is a synthetic lubrication second is a dynamic अपना बैग कहाँ है? dynamic lubrication स्टील है बैग में नहीं डाला बैग ही इधर डाला तुम्हें सिंथेटिक lubrication system dynamic lubrication system हमारे बुक में दिया एक सिंथेटिक दिया है और एक डायनामिक दो लुब्रिकेशन बुक में दिया है ना आप देखो क्या तू ही ले ले